डॉक्टर साहब घर का नहीं आया, थोड़ी तबीयत बड़ी खराब है। चक मैं आ गया। अरे डॉक्टर साहब ये क्या करो? आज तो दादी अपनी उतरने की स्टाइल ही सी है। ये उतरे तो डॉक्टर साहब जी थोड़ा पहले थाना चेक कराना पड़सी। मेरो नाम है डॉक्टर झटको, पहले ही थोड़ा नाडो पटको। अरे वो तो आडो ही पुड़िया क्यों माथो खराब करा है? बालों जट तेरे सलमान खान की सी। अभी देखो ते ठीक कर दिया। क्या होता है? क्या होता है? हेलो डॉक्टर साहब इन गोली सी दो तो जिंदगी भरी धांसी नहीं आवे। तेरा तो गेम बचाना पड़े। पहले ही कह दिया मैंने, इतनी क्यों रमान करनी पड़ा? करना लगियो खल्लू खल्लू खल्लू। वाह रमान मिट्टी।